Subscribe our channel SV Tech World and press bell icon button to never miss any future updates. नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एसवी टेक वर्ल्ड में। मेरा नाम है विवेक और आज हम करने जा रहे हैं अनबॉक्सिंग एक माइक की, जो कि यूट्यूबर्स के लिए सबसे सस्ता और सबसे अच्छा है। तो देखते रहिए इस वीडियो को। जैसे कि आप जानते हैं कि अगर कोई बंदा यूट्यूब में करियर शुरू करना चाहता है तो उसको कुछ खास बातों का ध्यान रखना पड़ता है, और उसमें से एक बात है माइक। दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक प्रोडक्ट अनबॉक्स करने वाला हूँ, और ये प्रोडक्ट यूट्यूबर्स के लिए बहुत ही स्पेशल प्रोडक्ट है और यूट्यूबर्स की बड़े काम की चीज़ है ये। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए इस पूरी वीडियो को। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत हमारे चैनल को रेड वाला बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको हमारी वीडियो सबसे पहले मिले। तो दोस्तों, जैसे कि मैं आपको बता रहा था कि एक यूट्यूबर के लिए एक माइक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, क्योंकि आप माइक के साथ साथ और भी इंपॉर्टेंट चीज़ें ले सकते हैं, जैसे कि माइक हो गया, कैमरा हो गया, लाइट हो गया, बहुत कुछ हो गया, लेकिन माइक को बहुत ही इंपॉर्टेंट माना जाता है। ऐसा इसलिए माना जाता है क्योंकि आप डायरेक्ट इंटरेक्शन कर रहे हो अपनी वॉइस के साथ, और वीडियो को अगर हम एक तरीके से सेकंड नंबर पे लें तो वॉइस सबसे आगे रहती है। तो वॉइस, अगर कोई भी वीडियो हो, वॉइस अगर खराब है किसी वीडियो की, तो फिर वो वीडियो बंदा देखेगा नहीं, या फिर वो उसका अल्टरनेटिव खोजने लगेगा। तो दोस्तों, अगर आपकी वीडियो की क्वालिटी चाहे जितनी अच्छी से अच्छी हो, लेकिन अगर आपकी ऑडियो क्वालिटी बेकार है तो फिर आपकी वीडियो फ्लॉप है। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको एक माइक, जो कि मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया था, मैं उसको अनबॉक्स करने वाला हूँ और आपको दिखाने वाला हूँ उसको। वैसे ये माइक कुछ ज़्यादा महंगा नहीं है, ये माइक 500 रुपये का है। फ्लिपकार्ट से मैंने ऑर्डर किया था और डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दी हुई है, आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हो। तो दोस्तों, जैसे कि मैं बात कर रहा था इस माइक की, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। बहुत ही कॉम्पैक्ट केसिंग है इसकी, और जैसे कि मैं खोल चुका हूँ इसको, आप देख रहे हैं यहाँ पे एक बिल दी हुई है। इसको साइड में रखिए। ये है आपकी पैकेजिंग को हम खोल लेते हैं। फ्लिपकार्ट की पैकेजिंग है। वैसे पैकेजिंग कुछ खास अच्छी नहीं है और कुछ खास प्रोटेक्टिव नहीं है। हमारा जो माइक है वो इसमें है। वैसे जो माइक का ब्रांड दिखाया था साइड पे, उस हिसाब से माइक की कोई स्पेशल पैकेजिंग नहीं है। माइक को ऐसे ही पन्नी में दिया गया है, लेकिन हमें उससे कोई मतलब नहीं। हमें अपनी ऑडियो क्वालिटी से मतलब है। अगर हमारी ऑडियो क्वालिटी अच्छी होगी तो फिर नो डाउट द प्रोडक्ट इज़ गुड। तो देखते हैं इसको। पन्नी यहाँ पे रख दी मैंने। आप देखिए यहाँ पे, आपको यहाँ पे 3.5 mm का हेडफोन जैसे जैक मिल रहा होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं 3.5 mm का हेडफोन जैक, जिसमें कि आप 3 पिंस, जैसे आप देख रहे हैं, आप यहाँ पे 3 पिंस लगाने की सुविधा है। यहाँ पे इसको आप किसी भी मोबाइल में, एंड्रॉयड मोबाइल में, iOS मोबाइल में, एप्पल आईफोन में या टैबलेट में आप कनेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे आपका एक माइक है। ये एक मेटल क्लिप दी हुई है लगाने के लिए। ये बेसिकली एक लैपल माइक है, जैसे आप कह सकते हैं कॉलर माइक है। इसको आप कॉलर पे लगा सकते हो। मैं आपको बताऊंगा कैसे कॉलर पे लगाएंगे आप। और ये एक ओमनी डायरेक्शनल माइक है, और इसकी अगर क्वालिटी की बात करी जाए तो क्वालिटी कुछ खास ख़राब नहीं है। वैसे क्वालिटी इसकी ठीक है। इसकी जैक गोल्डन पिंस हैं, तो बेसिकली पॉलिश्ड हैं, अच्छी कंडक्टिविटी प्रोवाइड करेंगे। जो तार की क्वालिटी है, तो तार की क्वालिटी हार्ड एंड है, और तार भी काफ़ी ठीक है, मोटा भी है। और तार की अगर हम लेंथ की बात करें तो लेंथ में ये करीब होगा हमारा 1.5 मीटर के आसपास। 1.5 मीटर के आसपास है, तो आप इसको आसानी से मोबाइल में कनेक्ट कर सकते हैं और इसको अपने कॉलर पर लगा के रिकॉर्ड कर सकते हो। ये माइक बेसिकली, मैं स्टैंडर्ड की बात तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैंने इस माइक को ऑर्डर किया और मैं इसको यूज़ करके देखा, तो बेसिकली मुझे अच्छा लगा। और इसकी वॉइस क्वालिटी काफ़ी क्लियर है। अगर आपको इसकी वॉइस की क्वालिटी पता करनी है तो फिर मैंने वीडियो में एक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है लिंक, आप उस पर जाके इसकी वॉइस की क्वालिटी पता कर सकते हो, वॉइस की क्वालिटी खुद चेक कर सकते हो। सो दोस्तों, जैसे कि ये माइक है, इसकी अगर हम ऊपर की कवरिंग हटाएं तो आप यहाँ पे देखेंगे, मैं ऊपर की कवरिंग हटा रहा हूँ यहाँ पे, तो आप देखेंगे ये है। यहाँ पे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये ओमनी डायरेक्शनल माइक है। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे स्लॉट्स लगी हुई हैं, और यहाँ पे सिल्वर कलर की जैकेट्स लगी हुई हैं। ये एक ओमनी डायरेक्शनल माइक है। ये साइड से आपका रिकॉर्ड लेता है, वॉइस रिकॉर्डिंग करता है। और मैं इसको भी खोल सकता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे कि ये एक कवर है, और यहाँ पे आपका माइक है। माइक प्रोटेक्टेड है, और बेसिकली माइक
काफ़ी ठीक है, क्वालिटी इसकी ठीक है, ज़्यादा कुछ इसमें दिया नहीं हुआ है फंक्शनैलिटी। तो हम इसको बंद कर लेते हैं और ये फ़ोन इसके ऊपर लगा देते हैं। ये देखिए फ़ोन लग गया इसके ऊपर। दोस्तों अगर आप कोई अपना यूट्यूब का करियर शुरू कर रहे हो और ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते हो, जैसे कि आप बड़ा माइक लें, रोड का माइक लें, उसके साथ आप पॉप फिल्टर लगाएं 250-300 का, उसके साथ साथ आप मतलब एकदम स्टूडियो क्वालिटी की ऑडियो चाहें, तो बेसिकली आप वहाँ पे स्टूडियो क्वालिटी नहीं प्रेफर कर रहे हो क्योंकि आप नॉर्मल वीडियोस बना रहे हो। सो बेसिकली उसके लिए ओके है ये, एकदम आप कह सकते हो कि अच्छा प्रोडक्ट है ये, इसकी वॉइस क्वालिटी अच्छी है। अगर कोई व्लॉग बना रहे हो आप, या साथ साथ अगर आप कोई टेक चैनल है आपका, कोई आप ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे हो, टेक न्यूज़ रिकॉर्ड कर रहे हो, रिव्यूज़ रिकॉर्ड कर रहे हो, तो उसके लिए आपका ये परफेक्ट है, ये आपके काम की चीज़ है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और ये माइक की लिंक भी मैंने दी हुई है, आप आराम से उसको जाके देख के चेक करिए और परचेज करिए। सो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इफ यू लाइक दिस वीडियो देन प्लीज़ hit the like button and also press the subscribe button if you haven't subscribed our channel yet, और घंटी वाला बटन दबाना कभी मत भूलिए क्योंकि उससे आपको हमारी वीडियोस मिलती हैं सबसे पहले। सो दोस्तों बने रहिए हमारे साथ, लाइक शेयर सब्सक्राइब। ऐसी देसी ना बोलिया कर छोरी है, इस देसी की फैनियत दुनिया हो रही है।